इसमें टेडी है भाई, गोल्डन है, कुछ कमगर है, पूरे लाल आँख में है भैया। देखो 1000 रुपये पीस से फिरने वाला एक एक कबूतर है। खड़ान देखो इनकी भाई, काला है, देखो खड़ान देखो, ये टेढ़ी है भाई। ये पूरे के पूरे मोती वाले है भाई। ये चूहे है, ये मोती वाला है, टेढ़ी है। ये देखो और टेढ़ी टब वाला है, इसमें मोती वाली मादी है, एक नर है। पूरे 9-9 8-8 कली के पट्टे है भाई। ये मोती वाला है, ये टेढ़ी है, ये टेढ़ी है, ये टेढ़ी है, ये टेढ़ी है। ये डब वाले है भाई, जोड़ा है इनका। तो ये चूहा है, काश्मी चूहा, और सलेटी मादी है उसमें। ये डब वाला जोड़ा है भाई। ये टेढ़ी है भाई, जोड़ा है ये, प्योर टेढ़ी है भाई।